हाय गाइस, नर्स इजी में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे हार्ट साउंड्स की इन कार्डियक फिजियोलॉजी। मैं आपके सामने 5 लाइन डायग्राम्स बना के हार्ट साउंड्स का टॉपिक बताऊंगा। इसको अगर आप केयरफुली मेरे साथ प्रैक्टिस कर लोगे तो आपके नर्सिंग एग्जाम्स में जितने भी सवाल हार्ट साउंड्स के टॉपिक पे आते हैं आप उनको बहुत कॉन्फिडेंस से सॉल्व कर पाओगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं फर्स्ट हार्ट साउंड की। तो आप ध्यान से देखिएगा, जो इवेंट में फिलहाल आपके सामने इस लाइन डायग्राम में दिखा रहा हूँ उसमें मैंने ये दिखाया कि राइट साइड पे ट्राइकिस्पिड वेल्व खुला हुआ है, लेफ्ट साइड पे माइट्रल वेल्व खुला हुआ है। जो हमारे दोनों एट्रिया है, राइट और लेफ्ट एट्रिया, वो फोर्स जनरेट कर रहे हैं जिससे फिलहाल इस डायग्राम में ब्लड वेंट्रिकल्स में जा रहा है। ये लाइन डायग्राम फिजियोलॉजी के हिसाब से हम इसको एट्रियल सिस्टोल बोलेंगे। और ये मैंने आपको क्यों बताया, दैट इज बिकॉज ऑफ द फैक्ट कि तकरीबन अप्रॉक्सीमेटली 30% जो फिलिंग होती है हमारे वेंट्रिकल्स की वो एट्रियल सिस्टोल के दौरान होती है। देखिए, आप ये तो जानते ही हैं कि जो मैक्सिमम फिलिंग होती है वो तो जब हार्ट रिलैक्स करता है, जिसको हम वेंट्रिकुलर डायस्टोल बोलेंगे। जब हार्ट रिलैक्स कर रहा हो तो उस टाइम पे मैक्सिमम फिलिंग हो रही होती है हार्ट के अंदर। लेकिन टेक्निकल पॉइंट ये है कि वेंट्रिकुलर डायस्टोल के सिवा इवन एट्रियल सिस्टोल में भी फिलिंग होती है। मैथमेटिकली अगर मैं बोलूँ तो 70% फिलिंग हमारे हार्ट की वेंट्रिकुलर डायस्टोल में होती है, लेकिन 30% फिलिंग आप आंसर करके आएंगे एट्रियल सिस्टोल में होती है। एट्रियल सिस्टोल के दौरान अगर मैं इस डायग्राम को थोड़ा जूम इन करूं तो आप देख रहे हैं कि जो ट्राइकिस्पिड और माइट्रल वाल्व है वो फिलहाल अभी खुले हुए हैं, लेकिन अब से कुछ मिलीसेकंड के बाद में ये दोनों वाल्व्स क्लोज कर जाएंगे। जैसे ही ये वाल्व्स क्लोज करते हैं तो उनके जो क्लोज करने की आवाज़ होती है वो हमारा स्टेथोस्कोप इजीली आइडेंटिफाई कर सकता है। तो जो मैं फिलहाल लाइन डायग्राम आपके सामने ड्रॉ कर रहा हूँ उसमें मैंने दिखाया ट्राइकिस्पिड वाल्व ऑन द राइट और माइट्रल वाल्व ऑन द लेफ्ट साइड क्लोज कर गया। ये जो क्लोजर है ट्राइकिस्पिड और माइट्रल वाल्व का, इसको हम बोलते हैं फर्स्ट हार्ट साउंड, दैट इज M1T1। सी से मेरा मतलब क्लोजर। और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में वो जानबूझ के एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व्स भी लिख सकता है, एवी वाल्व्स भी लिख सकता है, क्योंकि सीधी सी बात है कि ये दोनों वाल्व्स जो है ये एट्रियो और वेंट्रिकल्स को कनेक्ट कर रहे हैं, इसलिए एवी वाल्व्स लिख देगा। फर्स्ट हार्ट साउंड कब होती है तो आपने यहां पर सीखा, इट इज एट द एंड ऑफ एट्रियल सिस्टोल, क्योंकि एट्रियल सिस्टोल में तो ट्राइकिस्पिड और माइट्रल वाल्व खुले हुए थे क्योंकि ब्लड को आगे जाना था। लेकिन जैसे ही ये बंद हुए तो S1 इज हर्ड एट द एंड ऑफ एट्रियल सिस्टोल इज द कॉन्सेप्ट जो आपको यहां पर याद रखना है। और अब क्योंकि ब्लड वेंट्रिकल्स में आ चुका है तो वेंट्रिकल्स भी अपना जोर आजमाइश करने की कोशिश करेंगे। वेंट्रिकल्स अपना काम करने में यहां पर कॉन्ट्रैक्शन तो करेंगे, लेकिन फिलहाल ये जो सेकंड डायग्राम मैंने आपको दिखाया इसमें प्रेशर इतना कम है कि अभी अयोटिक वाल्व भी बंद है और पल्मोनिक वाल्व भी बंद है। तो ये जो स्टेज मैंने आपके सामने ड्रॉ करी है, जिसमें अगर आप ध्यान से देखें तो ना तो कोई ब्लड हार्ट के अंदर आ रहा है ना ही कोई बाहर जा रहा है। हाँ, हार्ट कॉन्ट्रैक्ट जरूर कर रहा है इस टाइम पे, लेकिन इस टाइम पे उसकी वॉल्यूम कांस्टेंट है, इसलिए इसको बोलते हैं आइसो। आइसो मतलब कांस्टेंट वॉल्यूम वाला, आइसो वॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। मतलब कॉन्ट्रैक्शन है तो सही, हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करके जोर लगाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अभी अयोटिक और पल्मोनिक वाल्व्स क्लोज्ड हैं। लेकिन अब से कुछ मिलीसेकंड के बाद में सिचुएशन चेंज होने वाली है। तो अगले लाइन डायग्राम को आप ध्यान से देखिए और चेंजेस नोटिस करिए। पहला चेंज जो यहाँ पर मैंने शो किया है वो है कि क्योंकि राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल में प्रेशर पहले से ज़्यादा बढ़ जाएगा, इसकी वजह से ये जो वाल्व्स हैं इनका मैंने थोड़ा बल्ज ऊपर की तरफ दिखाया। लेकिन बल्ज होने के बावजूद भी आप नोटिस करिए कि देयर इज नॉट अ सिंगल ड्रॉप ऑफ ब्लड दैट विल लीक फ्रॉम द लेफ्ट और द राइट वेंट्रिकल टू द लेफ्ट और द राइट एट्रिया। वाल्व्स बल्ज कर रहे हैं लेकिन अपनी पोजीशन को होल्ड कर रहे हैं, जिसकी वजह से लेफ्ट और राइट वेंट्रिकल का कोई भी ब्लड एट्रिया में नहीं जाता। लेकिन इस टाइम पर एक स्पेशल इवेंट होने वाली है और वो इवेंट है कि अब अयोटिक वाल्व यहाँ पर खुल जाएगा, पल्मोनिक वाल्व खुल जाएगा, जिसकी वजह से तकरीबन 80 ml ब्लड, जिसको हम बोलते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम, 80 ml ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल से और 80 ml ब्लड राइट वेंट्रिकल से हार्ट से बाहर जाने वाला है। तो इसको हम इजेक्शन फेस ऑफ द हार्ट बोलेंगे, या इसको हम प्योर वेंट्रिकुलर सिस्टोल बोल सकते हैं। वेंट्रिकुलर सिस्टोल के दौरान दोनों वेंट्रिकल साइमल्टेनियसली एक साथ कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। अगर दोनों के बीच में कॉन्ट्रैक्शन में गड़बड़ हो जाए तो फिर पल्मरी एडीमा हो सकता है। मान लो एक पहले कॉन्ट्रैक्ट करके बाद में कर गया तो पूलिंग ऑफ ब्लड इन द लंग्स हो जाती है, सर्कुलेशन सर्किट खराब हो जाता है।
सर्किट ठीक रहने के लिए दोनों एग्जैक्ट टाइम पर फायर करने चाहिए ताकि 80 ml ब्लड बाहर जाए लेफ्ट वेंट्रिकल से राइट वेंट्रिकल से सेम टाइम पे सेम अमाउंट ऑफ ब्लड हार्ट से बाहर जा रहा है, जिसको हम वेंट्रिकुलर सिस्टोल बोलते हैं। और इस टाइम पर आपने नोटिस किया कि यहां पर जो एओर्टिक वाल्व है और जो पल्मोनिक वाल्व है वो ओपन करे। एओर्टिक वाल्व ओपन किया, इधर पल्मोनिक वाल्व ओपन किया, तो इनके खुलने की आवाज को क्या बोलेंगे? तो वाल्व्स की जो खुलने की आवाज होती है, पहले तो मैंने क्लोज होने की बताई थी ना, S1 जो होता है वो तो क्लोजर बताता है, लेकिन फिलहाल मैं आपको सिखा रहा हूं कि दोनों एओर्टिक और पल्मोनिक वाल्व्स की खुलने की आवाज को क्या बोलेंगे? तो दोनों की खुलने की आवाज को हम बोलते हैं टेक्निकली इजेक्शन क्लिक। तो अगर आपसे कार्डियक फिजियोलॉजी में पूछा जाए कि फर्स्ट हार्ट साउंड के बाद कौन सी हार्ट साउंड आती है, तो S1 के बाद S2 मत आंसर करके आ जाना भाई। ऑस्कल्टेशन में तो S1 के बाद S2 सुनाई देती है, लेकिन कार्डियक फिजियोलॉजी के पर्सपेक्टिव से अगर देखा जाए तो S1 के बाद में S2 मत आंसर करके आना। S1 के बाद में कौन सी आती है? तो आपका आंसर होगा इजेक्शन क्लिक। इजेक्शन क्लिक क्या बताता है? आयोर्टिक और पल्मोनिक वाल्व की ओपनिंग। कैसे याद रखोगे? इजेक्शन वर्ड पे फोकस करो। इजेक्शन मतलब बाहर जा रहा है, इजेक्शन मतलब ब्लड इज गोइंग आउट ऑफ द हार्ट। सो उस टाइम पर 80 ml ब्लड लेफ्ट और राइट वेंट्रिकल दोनों से इक्वल अमाउंट ऑफ ब्लड इक्वल टाइम पे बाहर जाता है और आयोर्टिक और पल्मोनिक वाल्व्स उस टाइम पर ओपन हो जाते हैं, जिसको हम टेक्निकली इजेक्शन क्लिक बोलते हैं। और ये कब मिलता है? तो वेंट्रिकुलर सिस्टोल के दौरान। अब एक बारी हार्ट ने अपना मेन काम कर दिया, दैट इज टू सेंड ब्लड टू द सिस्टमिक सर्कुलेशन, दैट इज टू सेंड ब्लड टू द लंग सर्कुलेशन। भाई लंग्स में क्यों जा रहे हैं? ऑक्सीजनेशन होने के लिए, और एओर्टा से पूरी बॉडी की सप्लाई होने वाली है। तो हार्ट अपना मेन काम कर चुका है। अब बारी आ जाएगी रिलैक्सेशन की। अभी तक जो मैंने एक्टिविटी दिखाई उसमें हम नोटिस करेंगे कि ये तीनों जो डायग्राम्स थे ये तीनों कॉन्ट्रैक्शन से रिलेटेड थे। पहले एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, उसके बाद में वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। अगर ये दोनों के बीच की कोऑर्डिनेशन खराब हो जाए, दोनों एक ही साइड पे कॉन्ट्रैक्ट करना शुरू कर दे, उसको बोलते हैं एट्रियो वेंट्रिकुलर डिसोसिएशन। मैं फिर से रिपीट करता हूँ, फर्स्ट ऑलवेज एट्रिया विल कॉन्ट्रैक्ट, क्योंकि हमारा जो डोमिनेंट पेसमेकर है एसए नोड वो राइट एट्रिया में होता है, इसलिए पहले एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करके ब्लड को वेंट्रिकल में सेंड करते हैं। और एक बार वेंट्रिकल्स प्रॉपरली फिलअप हो जाए उसके बाद में वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट कर जाते हैं। तो एट्रियल सिस्टोल पहले होता है, फिर वेंट्रिकुलर सिस्टोल होता है। और ये सीक्वेंस ऑफ इवेंट हमारी पूरी जिंदगी, जब से हम बॉर्न हुए, जब से हम फीटस थे, फिर न्यूबॉर्न बेबी थे, अडल्ट बने, तो यही सीक्वेंस चलती जा रही है। लेकिन आगे मैं आपको कुछ ऐसे डिसरिथमियास पढ़ाऊंगा जहां पर ये कोऑर्डिनेशन खराब हो जाएगी कि एट्रियल और वेंट्रिकल एक साथ कॉन्ट्रैक्ट कर जाएंगे, उसको हम बोलेंगे एवी डिसोसिएशन। एवी डिसोसिएशन मतलब अब एट्रियल और वेंट्रिकल दोनों एक साथ ही कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं। जो नॉर्मल रूल है कि भाई पहले एसए नोड फायर करके एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट कराएगा, फिर वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्शन होगी, ये रूल आगे वाली कुछ कंडीशंस में एवी डिसोसिएशन में फॉलो नहीं होगा। अब एक बारी कॉन्ट्रैक्शन हो चुकी है तो नेक्स्ट जो लाइन डायग्राम मैं आपके सामने यहाँ ड्रॉ करूंगा वो हार्ट के रिलैक्सेशन से बेस्ड है। अगेन आपने इसको कंपेयर करना है पिछले वाले के साथ में। जो पिछला डायग्राम था उसमें मैंने ये दिखाया था कि आयोर्टिक और पल्मोनिक वाल्व खुले हुए थे, लेकिन अब क्या होगा कि आयोर्टिक और पल्मोनिक वाल्व्स भी क्लोज कर जाएंगे। तो आप एक बारी इसको कंपेयर करिएगा पिछले डायग्राम के साथ में। आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि आयोर्टिक और पल्मोनिक वाल्व्स, जो कि मैंने पिछले डायग्राम में मैं थोड़ा जूम आउट कर लेता हूँ, आप यहाँ नोटिस करेंगे जो आयोर्टिक और पल्मोनिक वाल्व्स मैंने पिछले डायग्राम में आपको खुले हुए दिखाए थे वो इस बारी क्लोज हो चुके हैं। जैसे ही ये क्लोज करते हैं तो इनके जो क्लोज होने की आवाज होती है उसको हम बोलते हैं सेकेंड हार्ट साउंड। तो फर्स्ट S1 और S2 हमेशा क्लोजर से रिलेटेड है, इस बात को ध्यान रखो। S1 और S2 हमेशा क्लोजर से रिलेटेड है, जबकि इजेक्शन क्लिक ओपनिंग से रिलेटेड है। यहां पर S2 क्या इंडिकेट करता है? आयोर्टिक और पल्मोनिक वाल्व का क्लोजर। इस टाइम पे द ब्लड विल वंस अगेन स्टार्ट एंटरिंग इनटू द हार्ट वंस अगेन। हार्ट ने रिलैक्स करना स्टार्ट किया। आपने देखा जो मैंने अभी एरोस बनाए, ब्लड वापस एंटर तो कर रहा है लेकिन उसको वेंट्रिकल्स में जाने की परमिशन नहीं है, अभी उसको सिर्फ एट्रिया में रोक लिया गया है। तो ये जो स्टेज मैंने आपके सामने ड्रॉ करी जहां पे फिलिंग तो हो रही है लेकिन ब्लड वेंट्रिकल्स तक नहीं पहुंच रहा, इसको बोलते हैं आइसो वॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन। तो मैंने आपको दो आइसो वाले स्टेजेस पढ़ाए हैं, एक है आइसो वॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, एक है आइसो वॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन, और इन दोनों के आसपास में S1 और S2 आ रहे होते हैं।
आपको ये लाइन डायग्राम्स आपके माइंड में इम्प्रिंट कर लेने हैं, क्योंकि देखिए ऑस्कल्टेशन, स्टेथोस्कोप तो आप अपनी पूरी जिंदगी एज अ नर्सिंग अफसर अपने पेशेंट्स को एवेलुएट करने के लिए लगाएंगे उनकी चेस्ट पे। तो अगर आपके माइंड में ये लाइन डायग्राम आ जाता है तो आप S1 S2 को बेटर समझ पाएंगे। जैसे मैंने आपको अभी समझाया कि S1 और S2 दोनों क्लोजर को इंडिकेट करते हैं। दोनों के बीच में क्या होता है, दोनों के बीच में प्रेजेंट होता है इजेक्शन क्लिक, जो कि आयोटिक और पल्मोनिक वाल्व के ओपनिंग को इंडिकेट करता है। और अब हम यहाँ पर लास्ट डायग्राम पे आ जाते हैं। अगेन इस डायग्राम को आपने कंपेयर करना है विद द सेकेंड लास्ट वन दैट आई ड्रू बिफोर यू। और यहाँ पर कंसेप्ट ये है कि पहले अगर चौथे वाले डायग्राम की बात करें तो ब्लड एट्रियम में आ रहा था पर वेंट्रिकल्स में जाने की परमिशन नहीं थी। लेकिन अब मैंने क्या करा, मैंने दिखाया कि ब्लड को वेंट्रिकल्स में जाने की परमिशन हो गई है। तो ये जो करंट स्टेज में आपको दिखा रहा हूँ ये कंप्लीट रिलैक्सेशन ऑफ द हार्ट है। इसको हम कंप्लीट वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन बोलेंगे, वेंट्रिकुलर